हेलो बच्चों, आज हम इंग्लिश वावल्स के एक और स्पेशल साउंड के बारे में सीखेंगे। आप सबको ई वावल तो याद है ना? ई का एक लॉन्ग साउंड भी होता है जिसे हम लॉन्ग ई साउंड कहते हैं। चलिए आज हम सीखेंगे लॉन्ग ई साउंड वाले वर्ड्स। बच्चों, जब हम वावल्स को प्रोनाउंस करते हैं तो उनके शॉर्ट और लॉन्ग साउंड्स होते हैं। शॉर्ट ई होता है ई जैसे एग, बेड, पेन, लेकिन लॉन्ग ई साउंड होता है ई जैसे ट्री, बी, फीट। चलिए लॉन्ग ई साउंड वाले वर्ड्स को साथ मिलकर बोलते हैं। FEET फीट मतलब हमारे पैर। TREE ट्री, ट्री का मतलब होता है पेड़ जो हमें ऑक्सीजन और छाया देता है। BEEB, बी मतलब मधुमक्खी, बी जो शहद बनाती है। JEEP एक कार जैसी वाहन होती है जो ऑफ रोड भी चल सकती है। SHEEP एक पालतू जानवर है जिसे ऊन के लिए पाला जाता है। SLEEP स्लीप, स्लीप का मतलब सोना, जैसे रात को हम सो जाते हैं। वाओ बच्चों, आपने तो लॉन्ग ई साउंड के वर्ड्स बिल्कुल सही बोले। तो बच्चों, आज हमने लॉन्ग ई साउंड वाले वर्ड्स सीखे। आपको कौन सा वर्ड सबसे अच्छा लगा? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट